अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, ये नेसम पेट्रोल Y62 2013 मॉडल का गाड़ी है। वो हमारे पास आया था। ये गाड़ी बिल्कुल चालू नहीं हो रहा था। सेल्फ मारेगा ये जैसा लगता है ये टाइमिंग फेल हो गया। कंप्रेशर इंजन का कंप्रेशर नहीं है ऐसा। कभी कभी चालू भी होता है, कभी कभी चालू नहीं होता। चालू होगा भी इसको रेस भी RPM नहीं होता है। ये देखो, इसको सेल्फ मारेगा, ये सेल्फ मारा है। अभी देखो कुछ जैसा लगता है टाइमिंग फेल हो गया। दो दफ़ा मारेगा सेम है। तीसरा दफ़ा में कभी भी चालू होता है लेकिन RPM नहीं होता है। ये देखो अभी शायद चालू हो जाएगा। देखो चालू हो गया लेकिन रेस नहीं है, RPM नहीं है, खुद बंद हो जा रहा है। वो लाइट पूरा लाइट डैशबोर्ड का पूरा लाइट आ गया। Sama tuh gue gue beli lagi. और बिल्कुल रेस नहीं हो रहा है। और बाहर से तरफ देखेगा सेम भी फॉल है। ये गाड़ी चालू करेगा, ये खुद ब खुद बंद हो जा रहा है। ये चालू करेगा। और तो अभी मैंने इसको पहला इसको मैंने कंप्यूटर एडवांस करके देगा इसको कोई फॉल्ट कोड आ रहा नहीं आ रहा है। देखो Y62 है, 2013 मॉडल है। इंजन में रहेगा। रेड फॉल कोड, ये देखो इसको नो DTC बता रहे हैं। इसके कंप्यूटर में कोई फॉल्ट कोड शो नहीं कर रहा है, लेकिन गाड़ी चालू नहीं हो रहा है। चालू होगा भी, इसको रेस भी नहीं हो रहा है, RPM भी नहीं हो रहा है, लेकिन कंप्यूटर में कोई फॉल्ट कोड नहीं है। जब ये कंप्यूटर में कोई फॉल्ट कोड नहीं है, समझ लो ये इलेक्ट्रिक का कोई मसाला नहीं है। ये इलेक्ट्रिक का कोई मसाला नहीं होगा ये, क्योंकि ये अगर इसको एयर फ्लो मीटर होगा और इसको लिए भी रेस नहीं होता है। ये एयर फ्लो मीटर है। देखो ये किलोमीटर में रेस नहीं होता, लेकिन कंप्यूटर में जब शो नहीं है तो इसका फॉल्ट नहीं है। ये टूटर बॉडी भी हो सकता है, लेकिन टूटर बॉडी भी कंप्यूटर में जब शो नहीं है वो नहीं हो सकता है। तो मैंने क्या करेगा, दोनों में जब फॉल्ट नहीं मिले, मैं पहला इसको एयर फिल्टर जो है वो चेक करेगा। एयर फिल्टर में कोई जाम हुआ नहीं हुआ। अगर एयर फिल्टर पूरा तरह से कोई जाम हो जाएगा, वो भी सही तरीके से हवा का स्पीड नहीं मिलेगा, तो ये सारा सिस्टम ये फेल हो जाएगा। लेकिन हवा का फिल्टर जो है वो भी सही है। तो मैंने अभी क्या करेगा, इसको जो इंटेक है, हवा का इंटेक है, ये पूरा खोल के इसको पूरा सिस्टम चेक करेगा। कोई बाहर से इसको हवा जाम है नहीं, इसको बाहर से हवा खींच रहा है। ये इसको एक बार खुलेगा, जो इंटेक बॉडी है, इसको एयर इंटेक बॉडी है, सलाजा है, उसको सलाजा बोलता है, एयर इंटेक बॉडी। ये मैं खुलेगा, खुलने के बाद उसको देगा कोई किसी भी तरह से इसको कोई मसला आ रहा है नहीं आ रहा है, हवा खींच रहा है नहीं, उधर कोई हवा से जगह से हवा लीक कर रहा है। अगर हवा ऐसा ज़्यादा से ज़्यादातर हवा लीक करेगा, ये मसला आता है। लेकिन जब कंप्यूटर में कोई फॉल्ट कोड शो नहीं है, तो इलेक्ट्रिक का कोई मसला नहीं है। तो मैंने ये सारा जो है मैं खुल देगा सारा इंशाल्लाह, सारा खुलेगा देगा इंशाल्लाह। इसको क्या मसला अंदर आ गया। चलो मैंने इसको सलाजा खोल दिया।
सैलाजा खुल के देगा इसको नीचे वाला कोई पार्ट में कोई लीक है नहीं है। या अगर लीकेज मिलेगा तो बार बार लीकेज हो जाता है कभी कभी। ये प्लास्टिक का बॉडी है ना, जब टेम्पर चला जाता है उसको लीकेज हो जाता है। ये देखो, ये सैलाजा पूरा नीचे का तरफ बिल्कुल टूटा हुआ है। ये देखो सैलाजा पूरा नीचे बिल्कुल टूटा हुआ है, लेकिन बाहर से पता नहीं चलता है किस तरीके से टूट गया है। देखो पूरा सैलाजा जो है ये एयर इनटेक बॉडी है, ये पूरा तरह से नीचे टूटा हुआ है। इसीलिए इसको पूरा हवा पूरा तरह से हर पिस्टन में, हर कंप्रेशन में इसको हवा डायरेक्ट मिल रहा है। इसीलिए इसको एयर फ्लो भी काम नहीं कर रहा है, टोटल बॉडी भी काम नहीं कर रहा है और मिस फायरिंग भी हो रहा है। ऐसा लगता है कोई इसको जो टाइमिंग फेल होकर ये इंजन के कंप्रेसर भी चला गया। ये सैलाजा का मसाला के लिए ये बीमारी हो गया। इंशाल्लाह मैंने इसको दूसरा सैलाजा, इसको जो इंटेक बॉडी है दूसरा सैलाजा रहेगा। इसके पहले मैं इसको जो अंदर जो इंजन का अंदर इसको टाइमिंग का इसको जो टाइमिंग है उसको उधर पे अंदर चेक कर, इसको कोई टूटा मोटा चीज़ उधर चला गया नहीं गया। अगर नहीं गया तो मैंने इसको सैलाजा इंशाल्लाह बल्दी कर देगा, दूसरा सैलाजा बल्दी कर देगा। बल्दी करने के बाद इंशाल्लाह देगा ये क्या सही हो रहा है नहीं हो रहा है। मैंने इसको अभी दूसरा इसको इंटेक लगा दिया। Al queréis? Al queréis yo? इंशाल्लाह देखो अभी गाड़ी बिल्कुल सही हो गया, सही रेस भी पकड़ रहा है। अभी बिल्कुल सही हो गया, सही रेस पकड़ रहा है। वीडियो देखने के लिए शुक्रिया। अगर ये वीडियो देखकर आपको इंशाल्लाह थोड़ा सा भी फ़ायदा मिलेगा, ये वीडियो ज़रूर शेयर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। वीडियो देखने के लिए शुक्रिया। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।